याद रखना, जब तुम्हारा बुरा वक्त आएगा ना, लोग तुम्हारा फोन नहीं सिर्फ फायदा उठाएंगे। जाने क्या मुझसे जमाना चाहता है, मेरा दिल तोड़कर मुझे हंसाना चाहता है। जाने क्या बात झलकती है मेरे इस चेहरे से, कि जाने क्या बात झलकती है मेरे इस चेहरे से। हर शख्स मुझे आजमाना चाहता है कि कामयाबी चूमेगी कदम मेरे, मेरी माँ हर सुबह यही कहती है। और कैसे थक के बैठ जाऊं मैं रास्ते में यारो, मेरी माँ मेरी कामयाबी के इंतजार में। गलतियां भी होंगी।